हेलो दोस्तों, मैं हूं विजय। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम आपको दिखाएंगे आईटेल मोबाइल मॉडल नंबर 5017 का चार्जिंग कनेक्टर कैसे लगाएं, वो भी आयरन सोल्डिंग आयरन से, ब्लोअर से नहीं। ठीक है, तो चलिए ठीक है, प्रोसेस शुरू करते हैं। तो पहले मोबाइल को खोलते हैं, चारों नट अच्छी तरह से खोल लेंगे। इसके बाद मोबाइल को ओपन कर लेंगे। मोबाइल का फ्रंट कवर ओपन करने के बाद उसकी पूरी प्लेट निकाल के ये देखिए प्लेट निकल रही है। निकाल के और उसको कनेक्टर की जगह को क्लीन कर लेंगे। ये देखिए प्लेट निकल चुकी, जगह क्लीन हो चुकी। और इसके बाद जगह को अच्छी तरह क्लीन करने के बाद इसमें उसके डस्ट वगैरह ना रह जाए। इसके बाद ब्लोअर चालू करेंगे, वो टेम्परेचर को देखेंगे। उसके बाद कनेक्टर को हीट करके उसको निकालेंगे ब्लोअर से। पेस्ट डाल लेंगे पहले, उसके बाद कनेक्टर को हीट करके कनेक्टर को हीट कर रहे हैं। इसके बाद कनेक्टर को निकाल लेंगे। ये देखिए अच्छी तरह हीट करके और कनेक्टर को निकाल लीजिएगा। ये कनेक्टर अपना निकल चुका है, ये देखिए। ये कनेक्टर निकल चुका है। उसी ब्लोअर से हल्के से कनेक्टर की जगह को साफ कर लेंगे। ये देखिए, इसके बाद हल्का आयरन से साफ करेंगे, जगह को बिल्कुल क्लीन कर लेंगे, जिसमें कनेक्टर लगाने में हमें दिक्कत ना हो। नया कनेक्टर निकाल के उसकी पिन आयरन से सोल्ड करेंगे, उसकी दोनों लेग सोल्ड करेंगे। आराम से अच्छी तरह सोल्ड कर लीजिएगा। पहले जो है साइड वाली लेग आयरन से सोल्ड करेंगे। बाहर तरफ वाला फ्रंट वाला लेग तो आयरन के ऊपर से ही हो जाएगा। इसी से कनेक्टर की मजबूती होती है। सोल्ड करने के बाद फिर अच्छे से सोल्ड कर लीजिए। अगर देख लीजिए कनेक्टर पकड़ा, प्लेट में पकड़ा, अच्छे से सोल्ड करके दबा के सोल्ड कर लीजिए। फिर चार्जर लगाएं तो वो निकले ना।
हम जो है मोटे आयरन का प्रयोग कर रहे हैं, आप लोग पतले आयरन का प्रयोग करिएगा। इसके बाद फिर कीपैड तरफ से कनेक्टर जो टांगे निकली हैं उनको सोल्ड कर लीजिएगा। इसके बाद बैक पिन की बारी आई। पिन को अच्छी तरह पतले आयरन से आप लोग पतले आयरन के इस्तेमाल करिएगा। पतले आयरन से सोल्ड कर लीजिएगा। राइट साइड वाली प्लस की, लेफ्ट साइड वाली माइनस की अच्छे से सोल्ड कर लीजिएगा। सोल्ड करने के बाद उसको क्लीन कर लीजिए कि आपस में शॉर्ट तो नहीं हुए हैं। ये देखिए अच्छे से सोल्ड हो गया है। ये सोल्ड हो रहा है और अच्छे से सोल्ड करने के बाद सोल्ड होने के बाद ये देखिए ये बिल्कुल क्लीन हो गया है। सोल्ड करने के बाद हमने जगह भी साफ़ कर ली है। ओके, अब इसको चेक करेंगे। ये देखिए हो गया अच्छी तरह सोल्डिंग। ऐसे आप लोग को भी ऐसे सोल्डिंग करना है जिससे कस्टमर शिकायत ना करें। और ये देखिए चार्ज हो रहा है। ये देखिए चार्ज लगा हुआ। ये देखिए आराम चार्ज कर लीजिए और आप जैसे कनेक्टर लगाएंगे वैसे लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। आराम चार्ज हो रहा है। ये देखिए अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। लाइक और सब्सक्राइब और शेयर इस वीडियो को ज़रूर कीजिएगा। ऐसे ही वीडियो नई देखने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के साथ, नई टेक्नोलॉजी, नए मोबाइल के साथ, नई प्रॉब्लम के साथ फिर मिलेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। मोबाइल को बंद करने के बाद इसको एक बार और चेक कर लीजिए चार्ज कोई प्रॉब्लम तो नहीं।